बुरे दिन आने के ये 8 संकेत। नंबर 1, बार बार उबलते दूध का गिर जाना। 2, घर में नमकीन चीजों पर काली चींटियों का लगना। 3, चलती घड़ियों का अचानक बंद हो जाना। 4, चीख कर बोलना या जवाब देना ज्यादा हाइपर हो जाना और बात बात पर गुस्सा दिखाना। 5, हमेशा बिस्तर से चिपके रहना और किसी काम में मन न लगना। 6, चप्पल या जूतों का एक तरफ से घिस जाना। 7, बोलते समय मुंह से थूक का निकलना। 8, खाते समय मुंह से आवाज का आना।